الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حاضرين الكرام قیامت کی چھوٹی علامتوں کے تعلق سے سرسری جائزہ چل رہا ہے ان میں سے ایک بات ہے امانت کا فقدان کہ آخری زمانے میں امانتیں ضائع ہو جائیں گی امانتوں کا فقدان ہوگا امانتیں ختم ہو جائیں گی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ اللہ کے رسول وَكَيْفَ يُضَاعَتُهَا امانتوں کو کیسے ضائع کیا جائے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا أُسِّدَ الْأَمْرُ إِلَى غَيْرِ أَهْلِ جب بڑے بڑے عہدے اور مناصب بڑے بڑے پوسٹ نااہل اور ناقابل لوگوں کے حوالے کیے جائیں گے تو اس وقت امانتوں کو ضائع کر دیا جائے گا اور ایسے موقع پر فانتظر الساعة قیامت کا انتظار کرتے بیٹھو تو حاضرین امانتوں کا ضیاع اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پوسٹ عہدہ اور مناصب ایسے لوگوں کے حوالے کیے جائیں جو اس کے قابل نہ ہو جو اس کے لائق نہ ہو جو اس کے اہل نہ ہو تو ظاہر سی بات ہے نااہل لوگوں کے ہاتھوں میں بڑے بڑے عہدے اور مناصب چلے جائیں تو وہ ان کے ساتھ کھلواڑ کریں گے یہ امانتوں کو ضائع کرنے کی طرح ہے یہاں تک امانتوں کو ضائع کرنے کے سلسلے میں بات پہنچ جائے گی کہ امانتوں کا پاس و لحاظ رکھنے والے لوگ انگلیوں پہ گنے جائیں گے لوگ مثال دیتے ہوئے کہیں گے فلا بستی میں ایک آدمی ہے بڑا امانتدار ہے یعنی اتنے لوگوں میں کئی بستیوں میں ملا کر کوئی ایک آدمی ہوگا جو امانتدار ہوگا اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت کا جو ایک تصور دیا قرآن و حدیث کے مطالعے سے یہ پتا چلتا ہے کہ ساری شریعت امانت ہے ساری شریعت بھی امانت ہے اللہ تعالیٰ نے سورة الاحزاب میں فرمایا اِنَّ اَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا کہ ہم نے امانت کے بوجھ کو آسمانوں اور زمین اور پہاڑ پہ پیش کیا سب نے انکار کر دیا انسان نے اس کو اٹھا لیا ہے کیونکہ انسان بڑا نادان تھا یہ امانت کیا ہے یہ شریعت کی ساری ذمہ داری ہے اسی لئے اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال میں فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول اے ایمان والو اللہ اس کے رسول کے ساتھ خیانت مت کرو اللہ اس کے رسول کے ساتھ خیانت کیا ہے ہم نے اللہ اس کے رسول کا جو ایمان لایا اقرار کیا یہ ایک اقرار ہے کمٹمنٹ ہے یہ ایک امانت ہے امانتوں کو ضائع اور برباد نہیں کرنا ہے جب اللہ تعالیٰ نے شریعت کی ذمہ داری آسمان و زمین اور پہاڑوں پہ ڈالا تو یہ لوگ کہیں ہمیں اس کی طاقت نہیں ہے ہم اٹھا نہیں سکتے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام پہ پیش کیا تو انسان بڑا مطلبی ہوتا ہے آدم علیہ السلام نے کہا کہ اگر ہم شریعت کے بوجھ کو امانت کو اٹھائیں گے تو ہمیں کیا ملے گا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جنت ملے گی
कातब मंजूर है। अब इंसान ने जिम्मेदारी उठा ली है, इंसान के पास सलाहियत है कि वो इस जिम्मेदारी को अदा कर सकता है, फिर भी वो करते नहीं है तो ये जालिम है। वो इसका इल्म हासिल कर सकते हैं फिर भी करते नहीं है तो ये जाहिल भी है। इसीलिए कहा इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, ये जालिम भी है और जाहिल भी है। तो शरीयत का इल्म हासिल करना, शरीयत पर अमल करना, ये भी एक बहुत बड़ी अमानत है, और अगर हमने इसका इसकी खयानत की तो अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि हमने अल्लाह उसके रसूल का इकरार भी किया, कलिमाए शहादतैन हो, और अल्लाह ताला ने सारे रूहों को पैदा करने के बाद सबसे ये अहद लिया कि अलस्तु बिरब्बिकुम, सब ने कहा कौलो बला, अल्लाह ने कहा कि बताओ, इकरार करो, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, सब ने कहा कि हां अल्लाह तो हमारा रब है, हम इस बात पर गवाह है। आखिरी जमाने में झूठी गवाही का रवाज होगा, झूठी गवाही। आज देखो झूठी गवाही इतनी ज्यादा है कि पैसा दो आपके खिलाफ गवाही दे देंगे, पैसा दो आपके फेवर में भी गवाही दे देंगे। ये गवाही देना, झूठी गवाही कयामत के करीब बहुत आम हो जाएगी कि लोगों से पूछा भी नहीं जाएगा, आगे बढ़ बढ़कर झूठी गवाही देंगे। क्यों? इसलिए कि दुनियावी मफाद के लिए, फायदे के लिए। फिर सूद फैल जाएगा, सूद और सूदी कारोबार आम हो जाए, कि इतना आम हो जाए कि गोश्त ना खाए कम से कम शोरबा तो पिएगा, यानी सूद अगर ना भी खाए, सूद में उसका इन्वॉल्वमेंट ऐसा होगा कि डायरेक्ट ना सही इनडायरेक्ट तो होगा। आज शायद कोई आदमी सूद और सूदी कारोबार और लेन देन से उसका इन्वॉल्वमेंट ना हो, शायद कोई ऐसा बंदा होगा, हो सकता अल्लाह का नेक कोई होगा, बैंक में अकाउंट तो सबके हैं, अब ये ना चाहते हुए भी इन्वॉल्वमेंट है, साल में एक दो बार आपके अकाउंट में इंटरेस्ट क्रेडिट हो रहा है, अभी आपकी मजबूरी भी है क्योंकि आपको सैलरी स्ट्रीम मिल रही है, ट्रांजैक्शन करना है कारोबार और तिजारत के लिए, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। तो नबी ने जो फरमाया कि आखिरी जमाने में ऐसा आएगा कि आदमी अगर डायरेक्ट सूद और सूदी कारोबार ना करे, इनडायरेक्ट तो इसमें मुब्तला होगा। इसलिए आले इल्म ने लिखा कि जितनी जरूरत है उतने ही इस्तेमाल करें, इतनी ही इस्तेमाल करें, और जहां तक हो सके सूद और सूदी कारोबार से दूर रहना है। सूद माशरे का नासूर है, सारा मुआशरा तबाह और बर्बाद कर देता है, क्योंकि आम तौर से सूद पे पैसा कौन देता है, ब्याज पे इंटरेस्ट पे पैसा कौन देता है, जिसके पास जायद पैसा है, जिसके पास कम है वो देता है क्या? बेचारे को तो जरूरत ही है, वो नहीं देता है, देता कौन है? जिसके पास एक्सेस पैसा है, जायद पैसा है। तो जिसके पास जायद है पैसा, उसकी जरूरतों से बढ़ के 100 रुपये उसके पास है, फिर और 100 रुपया किसी को दिया ब्याज पे, उसको 110 मिल रहा है, तो जिसके पास एक्स्ट्रा है फिर उसी के पास एक्स्ट्रा जा रहा है। और लेता कौन है आमतौर से? आमतौर से, वरना आजकल तो फैशन है, अच्छे अच्छे लोग भी लोन ले रहे हैं, लेकिन आमतौर से लेता वही है जिसको मजबूरी रहती है, जरूरत रहती है, परेशानी रहती है। अब इस आदमी को 100 रुपये की जरूरत है, उसके लिए तरस रहा है, लिया ब्याज पे, लेने के बाद अब पे करना है 110 रुपया, जिसके पास 100 रुपया नहीं है उसको 110 रुपया पे करना है, जिसके पास 100 रुपया ज्यादा है उसके पास और 10 रुपया जा रहा है, इसमें क्या होता है? पानी पानी में जाके जमा होता है, पैसा फिर पैसे वालों के पास ही जाता है, गरीब मोहताज और गरीब मोहताज बनते जाता है। सूदी कारोबार का ये नुकसान है। अल्लाह ताला सूद को मिटाता है, ये महकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह ताला रिबा को, सूद को मिटाता है। सूद के ताल्लुक से तिर्मिजी की हदीस है, नबी ने फरमाया कि सूद के 70 गुना उसके गुनाह है, 70 गुना उसके गुनाह है,
यानी एक गुना छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे, यानी 70वां गुना बहुत खतरनाक है। सबसे नीचे दर्जे का गुना क्या है? कहा कि आदमी अपनी मां से मुंह काला करे, नऊज़ बिल्ला। कितना बड़ा बदबख्त, बदनसीब होगा वो। ये सूद का सबसे छोटा गुना है, बड़ा गुना कितना है? अल्लाह तबरक तआला ने सूरह बकरा में फरमाया, जो लोग सूद और सूदी कारोबार करते हैं उनसे कहो कि तौबा करें, ये ईमान की अलामत है। और जो सूदी कारोबार नहीं छोड़ते हैं वो मोमिन नहीं है, वो काफिर है। इस्लामी गवर्नमेंट हो, ऐसे लोगों को कत्ल करना है। क्यों? आगे की आयत सुन लीजिए। अल्लाह ताला ने फरमाया, فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, अगर ये सूद से तौबा नहीं करते हैं, नहीं छोड़ते हैं, उनसे कहो अल्लाह उसके रसूल उनसे जंग करने का ऐलान करते हैं। सूदी कारोबार करने वाला अल्लाह उसके रसूल के साथ जंग कर रहा है। अल्लाह उसके रसूल के साथ जंग करने वाला मुसलमान है, मोमिन है, जीत पाएगा, जी पाएगा। तो इसलिए मुफस्सिर कुरान इब्ने अब्बास कहते हैं कि सूद खोर को 3 मरतबा मौका दिया जाएगा, अगर छोड़े तो बेहतर है, नहीं तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा, इस्लामी गवर्नमेंट हो तो। सूद माशरे को तबाह करने वाला एक अम्र है। आखिरी जमाने में यह बहुत फैल जाएगा, इतने ज्यादा जिसकी हद नहीं है। क्या क्या शक्लें निकल गई है, ये कार्ड, वो कार्ड, ये ऑफर, वो ऑफर, फिर उसके बाद देखो एक चीज तुम ये पे करो। सूद की कितनी किस्में आपको बताऊं। आप एक बात याद रख लीजिए कि आपने 1 रुपया दे के अगर 2 रुपया का फायदा उठाया तो ये सूद है। आमतौर से एक शक्ल आपको बता देता हूं, लोग समझते हैं कि ये सूद नहीं है। ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, वो क्या कहते हैं, आप एक मेंबरशिप ले लो 60 रुपया, 70 रुपया, 1 साल डिलीवरी चार्ज फ्री। सूद है, याद रखो। आपकी डिलीवरी चार्ज मिसाल के तौर पर हर इसमें 50 रुपया है, आपने 60 रुपया या 100 रुपया, 200 रुपया पे करके 2 साल तक जो फायदा उठाया, यही आपका 100 रुपये का इंटरेस्ट है वो। और सूदी जो अशिया हैं, सोना, चांदी, रुपया, पैसा, ये हाथ देना, ये हाथ लेना फौरन। आज आपने सोना खरीदा और उसके बाद आप पे कर रहे हो 10 दिन के बाद, सूद है, याद रखें। इंस्टॉलमेंट में गाड़ी लेना, चाहे वो कोई भी गाड़ी हो, सूद है। लोन जितने तरह के हैं, होम लोन हो, कार लोन हो, ये सब एजुकेशन लोन हो, सब के सब सूद है, सूदी कारोबार में दाखिल है। और बैंक की मुलाजमत, बैंक से मुताल्लिक किसी भी तरह की इन्वॉल्वमेंट, ये सूद है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि देखो सूद से मुताल्लिक 10 लोगों पर अल्लाह की लानत है। सूद लेने वाला, देने वाला, उस पर गवाह रहने वाला, उसकी ऑडिट करने वाला, उसके हिसाब किताब करने वाला, उसको प्रमोट करने वाला, किसी भी तरह का इन्वॉल्वमेंट हो सूद और सूदी कारोबार से मुताल्लिक, यहां तक कि आपको अगर ऐसी जगहों पर जहां पर शराब नोशी होती है, सूदी कारोबार है, ऐसी जगह पर आपको काम मिला है कि आप इंटीरियर करना है, आपको प्लम्बिंग का काम करना है, या आपको इलेक्ट्रिशियन का काम करना है, आपको कारपेंटर का काम करना है, फिर भी आप नहीं कर सकते हो। बहरहाल इस सिलसिले में जाऊं तो बात बहुत दूर तक जा सकती है। आखिरी जमाने में सूद, सूदी कारोबार बहुत फैल जाएगा। आज इसकी चंदा वजाहत की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सूद किस तरह से आम है, ये वबा की तरह। शायद कोई बंदा ऐसा होगा जो सूद में उसका इन्वॉल्वमेंट किसी भी तरह से ना हो। चीटियां चलाते हैं, है ना, चीटियां चलाते हैं, जो पहले लेगा उसको कम मिलेगा, जो आखिर में लेगा उसको ज्यादा मिलेगा, सूद है। क्योंकि अब जो भी यहां तक के नबी ने एक आम जाबिता बयान कर दिया, कुल कर्ज़िन जर्रा मनफ़अतन फहुवा रिबा, हर वो कर्ज जो फायदा लाए वो सूद है,
हर वो कर्ज जो फायदा लाए वो सूद है। इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं, इमाम अबू हनीफा कि आपने किसी को कर्ज दिया, उसके घर मांगने गए और उसने आपको कुछ खिला पिला दिया, वो भी सूद है। हाँ, इतनी इसलिए बाज मुत्तकी परहेजगार लोग इतना एहतियात करते हैं, जिसको वो कुछ कर्ज के तौर पर दिया है अब उसके हदिया कबूल नहीं करते हैं, उसके गिफ्ट नहीं लेते हैं, उसके घर खाते पीते नहीं। क्यों? हो सकता जो मैं कर्ज दिया हूं उसी की वजह से ये है। बहरहाल ये बहुत खतरनाक गुनाह है, इससे दूर और परहेज और गुरेज करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबे मेराज में आपको जो दिखाया गया जहन्नम, जहन्नम में आपने देखा कि एक बहुत बड़ी नदी है, दरिया है, और उस दरिया का पानी खून है, खून है। और वहाँ कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पेट बड़े बड़े गुंबद की तरह है, और उस खून के नदी में, दरिया में वो तैर रहे हैं, डूब रहे हैं, हांफते हुए भागते हुए बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, फरिश्ते किनारे पे पत्थर मार मार के उनको अंदर कर रहे हैं। नबी ने पूछा कि जिब्राइल ये कौन लोग हैं? कहा कि दुनिया में जो लोगों का खून चूसते थे और खून पी पी के उनका पेट मोटा हो चुका था, अब यही उनकी सजा है कि यहां पर भी उनको जैसे करनी वैसी भरनी है कि यहां पर भी उनको खून पीने दिया जा रहा है और उनके पेट, क्योंकि ये पेट भरने के लिए दुनिया कमाने के चक्कर में हलाल हराम की कोई तमीज नहीं किए हैं, आज उनकी ये सजा है। हाजरीन, और उसी से मुतालिक एक चीज है, हलाल और हराम की तमीज नहीं होगी। जहां से आए बस पैसा आए, कमाई कहां से हो रही है उसकी कोई परवाह नहीं करेगा, बस कमाई होनी चाहिए, कमाई होनी चाहिए। हलाल और हराम की कोई तमीज नहीं होगी। और जितने लोगों में पैसे ज्यादा आ जाए, बखीली उतनी आम हो जाएगी। हाँ, जितना पैसा आएगा उतना बखील बनेगा, और आज ये देखते जा रहे हैं कि बुखल और बखीली आम होती जा रही है। क्योंकि देते हुए आदमी, क्योंकि वो दिल में जो दुनिया की चाहत है ना, जिसके दिल में जितने चाहत है वो उतनी बखीली करता है। ये 99 के चक्कर, बड़े लोगों ने लिखा है, एक आदमी के पास 99 रुपया है, अब वो सोचता है 99 है, इसको 100 कैसे किया जाए, 100 होते ये बंद हो जाएगा, कट्टा बना के रखना है। हा? वो एक के पीछे पड़े रहता है, और जिसके पास बेचारा है रोजाना कमाता 10 रुपया, 10 रुपया यहां वहां खर्च करके आराम से आया। लाखों में सैलरी लेने वाला महीने के आखिर में खल्लाश रहता है, परेशान होता है। हाँ, वही देखो, अल्लाह ताला मतलब बरकत देने वाला सबको बरकत दे। रोजाना जो वेंडरी का काम करने वाले, ये रोजाना मजदूरी करने वाले, रोजाना 200-500 कमाता है, हाथ भर के लेके आता है, सोचता है मेरी तो दुनिया इतनी ही है। हाँ, उसको जमा करके सेठ सेठ का रखना नहीं आता है, बस मुझे 500 आज मिला है, चलो 100 रुपया मैं किराए के घर के लिए रख दिया, बाकी 400 के सामान लेके वो भर के आता है घर को। हाँ, शाम में आता है, कल की फिक्र फिर निकलता है बाहर। हाँ, तो याद रखो मेरे भाइयों, ये बखीली बहुत आम हो जाएगी, बखीली इतनी ज्यादा कि लोग अपनी जात पर खर्च करने से भी बखीली करते हैं। एक होता है फजूल खर्ची से बचे, फजूल नहीं होना चाहिए, लेकिन बखीली भी नहीं करना कि अपने घर वालों को खुद नहीं दिया है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह जिस पर इनाम और इकराम करता है उसके असरात को भी देखना चाहता है। अल्लाह ने अच्छा दिया, अच्छा खाओ, अच्छा पियो, दूसरों को भी अच्छा दिया।